यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो गाइस। तो गाइस, ड्रीम गेमिंग पीसी भाई, हर एक गेमर का सपना होता है कि उसके पास एक अपना खुद का एक ड्रीम गेमिंग सेटअप हो, जिस पे वो बैठ के अपने गेम्स खेले, उसकी वीडियो रिकॉर्ड करे और उसे यूट्यूब पे अपलोड करके 1000 सब्सक्राइबर्स का गोल कंप्लीट करे भाई। लिटरली भाई, आज मैं आपका यही सपना कंप्लीट करने वाला हूँ, क्योंकि भाई मैंने खोली अपनी खुद की एक ड्रीम गेमिंग पीसी बिल्डिंग शॉप, जिसमें आप आएंगे, अपने स्पेसिफिकेशन बताएंगे और मैं आपको बिल्कुल वैसा ही एज इट इज पीसी बिल्ड करके दूंगा भाई। और लिटरली भाई, देखते हैं कि आखिरकार हम कितने खतरनाक खतरनाक गेमिंग पीसीज बनाते हैं भाई। तो चलो भाई, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेट्स गो। तो वेलकम गाइस टू द गेमिंग पीसी बिल्डिंग सिमुलेटर भाई। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम आ चुके हैं हमारे गेम में और हमारा फर्स्ट कस्टमर भी आ गया है भाई, अपना ड्रीम गेमिंग पीसी बिल्ड करवाने। तो देखते हैं। तो चलो, सबसे पहले हमें कस्टमर को अटेंड करना है। हाउ कैन आई हेल्प यू। ओके, तो भाई यहाँ पे देख सकते हो, अब हमें कैन यू बिल्ड अ न्यू पीसी। माई रिक्वायरमेंट्स और मदरबोर्ड चाहिए भाई को AM3 वाला, और प्रोसेसर चाहिए कोर i4। चलो भाई, बिल्ड करते हैं। ओके, तो हमें हमारा ट्यूटोरियल चल रहा है, इसमें हमें बताया जा रहा है कि कैसे कैसे बिल्ड करना है। ओके, हमें पहले मदरबोर्ड बाय करना पड़ेगा। जैसे है ओके भाई, हमारे पास $400 है, तो इसके अंदर हमें पीसी बना के देना है इस भाई को। ओके, तो मदरबोर्ड ले लिया। अब बारी भाई सेकंड कंपोनेंट प्रोसेसर, जो कि वो भी बाय कर लिया। चलो, अब इसे हमें मदरबोर्ड में लगाना है कुछ इस तरह से। तो भाई ओपन मार्केट, अभी बाकी कमेंट खरीद लेते हैं, जैसे रैम खरीद ली, कैबिनेट खरीद लिया, ग्राफिक कार्ड खरीद लिया भाई। अपने अभी ऊपर क्या खरीदा मैंने, हाँ, पावर सप्लाई खरीदी, और अभी ये हार्ड डिस्क दे सकते हो। चलो भाई हार्ड डिस्क कुछ ज़्यादा स्लो हो जाएगी यार। बंदा शायद अभी नॉर्मल गेम खेलता है, इसलिए बंदे ने अभी हार्ड डिस्क लगवाई, शायद आगे जाके NVMe लगा दे। ओके, तो चलो सब कुछ लगा देते एक एक करके। सबसे पहले 4 GB की रैम, लगता है 2012 में पीसी बिल्ड करवा रहे हैं हम। 4 GB की रैम भाई, अभी तो 4 GB का तो भाई लिटरली नॉर्मल ये भी नहीं हो पाता, क्या कहते हैं उसे, ब्राउजिंग भी नहीं हो पाती। ओके, ग्राफिक कार्ड लग रहा है भाई, मेन कंपोनेंट फॉर गेमिंग। ग्राफिक कार्ड है भाई, खतरनाक ग्राफिक्स दिखेंगे। अभी पावर सप्लाई लगा देते हैं 550 वाट की। हार्ड डिस्क की बारी। और अब बात करते हैं भाई नेक्स्ट कंपोनेंट, जो कि है इसे बंद करना और इसे कस्टमर को हैंडल करना भाई। भाई का बजट थोड़ा टाइट था भाई, इसलिए भाई ने थोड़ी बहुत सेक्रीफाइस की है, लेकिन कोई बात नहीं, बंदा जल्दी ही से अपग्रेड कर लेगा भाई, देखते जाओ। ओके, रिक्वायरमेंट्स कम होगी सर, और आपका टोटल बिल बना है $276 का भाई। मतलब देखो भाई, अगर आपको एक अच्छा खासा गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, तो भाई मुझे लगता है अगर डॉलर्स में हम कन्वर्ट करें तो एटलीस्ट $200, मतलब अराउंड कुछ 20 से 25 हज़ार रुपये आपको चाहिए होंगे। ये तो हमारे पास कस्टमर आए हैं, उन्हें शायद अपना पीसी अपग्रेड करवाना है। ओके, तो उन्हें अपना पीसी अपग्रेड करवाना है, क्योंकि भाई देखो पीसी साथ में लाए तो बनाने थोड़ी लाए होंगे। ओके, तो उन्हें अपना रैम अपग्रेड करना है और पावर सप्लाई अपग्रेड करना है। तो चलो भाई, एक्सेप्ट करते हैं। ओके सर, अपग्रेड करना है तो इसे निकाल दो भाई, और फिर पावर सप्लाई निकाल दो। अब हमें अपग्रेड करना है रैम, तो सबसे पहले हम खरीदेंगे रैम। तो रैम चाहिए भाई को 4 GB, तो 4 GB की रैम ये वाली है, तो इसे बाय करते हैं और इसे लगा देते हैं भाई कंप्यूटर के अंदर कुछ यहाँ पे। ओके भाई, रिक्वायरमेंट्स पूरी हो गई। अभी पावर सप्लाई भी चाहिए हमें, जो कि ओके यहाँ से बाय कर सकता हूँ मैं। तो भाई का पावर सप्लाई चाहिए 550 वाट की, तो ये वाली $10 की सही रहेगी, इसे परचेस कर लेते हैं। अब इसे हमें सिंपली इसमें ठोकना है, आई मीन इंस्टॉल करना है, ठोकना क्या बोल रहा हूँ। ले भाई, भाई का कंप्यूटर भी कंप्लीट हो गया भाई। चलो भाई, गुड, थैंक यू भाई, हट जा जल्दी। ओके, ये ले भाई। भाई कैबिनेट तो बहुत खतरनाक चूज़ किया भाई आपने, थैंक यू। आपका हुए सर टोटल $42, ये लीजिए। थैंक यू सर, दोबारा ज़रूर आइएगा। ओके भाई, आप देख सकते हो ये मेरी शॉप है, ये आप देख सकते हो, यहाँ पे टेबल है एक। ओके भाई, इसे अनलॉक करने के लिए मुझे लेवल्स को इंक्रीज करना होगा। अभी मेरे लेवल 2 है, अगर मुझे टेबल अनलॉक करना है तो लेवल 7 चाहिए, और इसके लिए मुझे कितनी चाहिए लेवल। ओके ओके, मैं इसे अभी भी कर सकता हूँ, खरीद सकता हूँ, मतलब भाई मैं इसे अभी भी खरीद सकता हूँ, बस मुझे $200 चाहिए, मतलब है मेरे पास, पर अभी मुझे लगता है अभी इसे नहीं खरीदते हम, क्योंकि भाई देखो, ओके भाई, दो कस्टमर्स आ रहे हैं भाई, वेट कर रहे हैं। ओके, तो इन सर का शायद पीसी बिल्ड करवाना है।
ओके सर, बोलिए आपकी क्या रिक्वायरमेंट्स है। ओके भाई, हवा बहुत ज़ोर से चल रही है यार, बारिश आने वाली लगता है आज। ओके, तो सर को अपना पीसी बिल्ड करवाना है जिसमें 4 GB रैम और 2 GB का जीपीयू होना चाहिए। तो चलो एक एक करके नहीं, सब एक साथ ही खरीद लेंगे। ओके, जीपीयू चाहिए हमें 2 GB का, ठीक है, खरीद लिया, कार्ट में ऐड करवा लिया। मदरबोर्ड सर का रिक्वायरमेंट नहीं थे तो ये कौन सा वाला खरीदा हमने। ओके, AM3 सॉकेट वाला खरीद लिया, ये खरीद लिया हमने। रैम चाहिए, प्रोसेसर खरीद लिया, रैम चाहिए हमें 4 GB की, और जीपीयू 2 GB का हमने खरीद लिया। कैबिनेट बजट के हिसाब से मुझे लगता है ये वाला करते हैं $35 का। जीपीयू हमने ऑलरेडी खरीद रखा है। पावर सप्लाई 550 वाट काफ़ी होगी। एक हार्ड डिस्क खरीद लेते हैं। चलो भाई, टोटल हुआ $250 का भाई। अब चलो एक एक करके सब बिल्ड करते हैं। कि मदरबोर्ड लगा दिया हमने, प्रोसेसर लगा देते हैं। ला भाई, भाई गेम में जितना मज़ा आता है उससे ज़्यादा मज़ा रियल लाइफ में आता है भाई। ओके, आप देख सकते हो भाई, जो हर चीज़ पे आपको जो ब्लू कलर का क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, मतलब हमें उतनी रिक्वायरमेंट्स की चीज़ें उसमें लगानी है। जैसे 4 GB रैम लगानी थी, हम 4 GB रैम लगा दिया। 2 GB का जीपीयू लगाना है तो हमें उसमें 2 ही GB का जीपीयू लगाना होगा। तो अभी कैबिनेट में रख देते हैं इसे। ओके भाई, मैंने गलत कैबिनेट खरीद लिया, मुझे नॉर्मल वाला कैबिनेट ही खरीदना था यार। कोई बात नहीं, ये वाला लगा देते हैं अभी, वो वाला किसी और कस्टमर को दे देंगे। ओके, जीपीयू लगाना है हमें 2 GB वाला, ये वाला जो हमने स्टार्टिंग में भी लगाया था। पावर सप्लाई लगा देते हैं। अब आए बच्चे भाई हार्ड डिस्क, तो ले भाई 2 TB की हार्ड डिस्क लगा दी। और भाई ये रहा आपका पीसी रेडी हो गया सर। जाइए और अपने मस्त मनपसंद गेम्स खेलिए भाई सर इसमें। ये लिए सर आपकी अमानत, आपका कंप्यूटर, आई मीन सॉरी पीसी। तो आपके भाई टोटल सर $276 मिलाने के बाद भी बाद मिला है हमें। चलो पैसे रिसीव हो गए। ओके हो गए, हमारे पास $464 हो गए। ओके भाई, भाई का पीसी में शायद कुछ प्रॉब्लम है, दिखा भाई क्या है। ओके, तो भाई को अपग्रेड करना है। एक मिनट यार, मेरा स्क्रीन स्क्रीन क्यों ब्लर हो रहा है। ओ भाई, ये ऑटो सेट है, इसे हटा दो यार। ओके, अब सही दिख गया। तो भाई को अपग्रेडेशन करवानी है भाई। रैम 8 GB की लगानी है, जीपीयू 12 GB का भाई, ये है भाई हार्ड कोर गेमर। 12 GB का जीपीयू लगाना है और 128 GB की हार्ड डिस्क लगानी है। तो सबसे पहले पुरानी कंपोनेंट्स को निकाल लेते हैं। जीपीयू निकल गया, पावर सप्लाई, ओके नहीं सॉरी, मुझे हार्ड डिस्क अपग्रेड करवानी है ना। ओके, तो जीपीयू चाहिए हमें 12 GB का, जीपीयू 12 GB वाला ये वाला है। ओके, तो ये कहा गया कि 8 GB, ये 12 GB वाला है रिक्वायरमेंट्स। और हमें रैम चाहिए भाई कितने, 8 GB की है ना। 8 GB चाहिए कितने की। ओके, रैम 8 GB चाहिए हमें। तो 8 GB वाली सिंगल स्टिक 8 GB लगा देते इसमें अभी। चलो ये खरीद लिया मैंने अपना ग्राफिक कार्ड ख़रीदा था पर मैंने परचेस में नहीं किया। ओके, कहा गया मेरा। ओके, ये रहा 12 GB वाला जीपीयू। चलते भाई नेक्स्ट। चलो भाई इसे भी परचेस कर लिया। और भाई को अपना स्टोरेज भी अपडेट करवाना था, 128 GB वाला, ये वाला। चलो भाई, ये भी आ चुका है। अब इन्हें सिंपली इसमें ठोकना है, आई मीन लगाना है। ठोकना क्या बोल रहा हो भाई, आप लोग मुझे ठोक डालोगे। ओके, ग्राफिक कार्ड लगा देते हैं अब। भाई 12 GB का ग्राफिक कार्ड आ रहा है इसमें, लिटरली भाई कोई भी गेम हो भाई मक्खन चलेगी। GTA 5 हो गया, अपना पैलवल हो गया, ये हो गया, सब कुछ भाई आराम से चलेगा भाई। हार्ड डिस्क लगाना भूल गया था मैं। चलो भाई, हार्ड डिस्क में कैसा है भाई, आप इसमें गेम स्टोर करके रखो, जब भी आपको खेलना है NVMe SSD में ले लो भाई और खेलते रहो भाई। चलो भाई, इसमें ऐड ही आते हैं यार थोड़े से, वही परेशान करते हैं, वरना सब कुछ सही है। ओके भाई, चलो भाई कस्टमर्स हो गए भाई खुश, और हमें $300 दिए भाई उन्होंने। चलो भाई $300 दे दिए कस्टमर। और भाई सच क्यों ना, जैसे जैसे मैं गेम खेलती जा रहा हूँ वैसे वैसे पीसी के स्पैक्स, पीसी में अपग्रेडेशन हब बढ़ती जा रही है। अब देखिए ये नॉर्मल है, 4 GB रैम लगानी है और 2 GB का जीपीयू लगाना है मुझे इसमें। अब RTX 4090 लगा, तो GTX 4090 लगा हुआ है बंदे ने, वो हटवा के कोई 2 GB का लोकल ग्राफिक कार्ड लगाने को कह रहा है। ले भाई, तू कहता है तो लगा देता हूँ, ये ले भाई। और क्या लेना था मुझे, ओके रैम लेनी थी 4 GB की। तो एक तो ये ग्राफिक कार्ड और 4 GB की रैम। भाई लगता है बंदे का ग्राफिक कार्ड और एक उड़ गया था, इस वजह से बंदे ने ये अभी बजट नहीं होने की वजह से नॉर्मल ग्राफिक कार्ड और ये बैठा रहा है। लेकिन भाई आगे जाके मुझे पता है भाई ये खतरनाक अपग्रेड मारने वाला है। चलो भाई, सारे रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो गए। गुड, कोई बात नहीं भाई, हमेशा हम हमेशा गुड करेंगे यार। चलो डिलीवर टू कस्टमर, लीजिए मैडम आपकी रिक्वायरमेंट्स कंप्लीट और आपको है टोटल $90। थैंक यू, दोबारा ज़रूर आइएगा। ओके भाई, ओ भाई बंदा, हे क्या ना है, कैन यू हेल्प मी। अरे भाई श्योर भाई, यहाँ पे मदद करने तो बैठा है।
अबे भाई भाई भाई, प्रोसेसर i5, पावर सप्लाई 850 वॉट, मदरबोर्ड AM4, केसिंग ATX। भाई ये थोड़ी केसिंग अलग बताई इसने। तो AM4 मदरबोर्ड चाहिए हमें, जो कि ये वाला है, जो कि बहुत ही महंगा है भाई। उसके बाद प्रोसेसर i5 ये वाला। उसके बाद रैम की कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं थी, तो 4 GB वाले रैम और ATX कैबिनेट चाहिए ये वाला। GPU 2 GB वाला GPU लगा देते हैं, पावर सप्लाई 550 वॉट, हार्ड डिस्क 128 GB वाली। चलो $370 सारा बजट इसमें घुस गया भाई। चलो भाई AM4 सॉकेट। उसके बाद आएगा हमारा प्रोसेसर, जो कि है, अबे i4 नहीं यार, i5 है मेरे पास ये वाला। अब तक i4 के पीसी बिल्ड कर रहा था मैं, अभी i5 का कर रहा हूँ यार। अरे बंदे ने पूरी डिटेल नहीं बताई, सिर्फ 2-3 कंपोनेंट्स ही बताए, शायद उसे उतने ही पता थे। ATX में लगाया मैंने, वो जो महंगा कैबिनेट था वो लग गया गलती से मुझसे, कोई बात नहीं। 2 GB का GPU और 550 वोल्ट की पावर सप्लाई, एक हार्ड डिस्क लगा देते हैं, और चलो भाई लीड लगा दो और काम डन। अरे 850 वॉट की पावर सप्लाई चाहिए यार, मुझे पावर सप्लाई चेंज करनी है। डिलीवर कस्टमर यार, गेट रिसिप्ट। अरे यार मैंने 850 वॉट की लगाई थी, मुझे लगा 550 वॉट की, $6 कम दिया यार कस्टमर ने। चलो भाई कोई बात नहीं यार, मुझे पता है कस्टमर थोड़ा नाराज़ होंगे, पर कोई बात नहीं भाई सर, आगे अगली बार आ जाना, आपको डिस्काउंट देंगे हम। ओके भाई, आपको भी पीसी बिल्ड करवाना है भाई, देखो ओके i5 16 GB रैम और 2 GB का GPU। चलो भाई कोई बात नहीं, ऐसा करते सारे कंपोनेंट्स खरीद लेते हैं। तो AM3 वाला खरीद लेते हैं एक। i5 में चाहिए सर को, तो i5। उसके बाद रैम रैम 16 GB चाहिए है ना, ये वाली HyperX की। उसके बाद कैबिनेट का तो कोई ये नॉर्मल कैबिनेट ले लेते हैं। 2 GB का GPU चाहिए सर को, और पावर सप्लाई आई थिंक 550 वॉट की। इस बार सर ने कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं रखी कि भाई इतने की वॉट की पावर सप्लाई चाहिए, तो नॉर्मल 550 वॉट की ले लेते हैं। और वो 128 GB की हार्ड डिस्क ले लेते हैं, तो AM3 लग गया। i5 प्रोसेसर लीजिए सर, ठुक गया मदरबोर्ड में, आई मीन लगा दिया मदरबोर्ड ने। 16 GB की रैम, कैबिनेट कोई भी तो हमने नॉर्मल ATX वाला ले लिया। उसके बाद आएगा GPU 2 GB वाला। उसके बाद पावर सप्लाई, देखो भाई नीचे लिखा हुआ है, जैसे हमने कोई भी मदरबोर्ड, अगर हम देखो भाई सर ने कहा था कि हमें i5 प्रोसेस चाहिए, तो यहाँ पे i5 लिखा हुआ है। अगर वो कहते कि भाई कोई भी प्रोसेस चलेगा, तो यहाँ पे नहीं लिख के था, जैसे ये मदरबोर्ड पे है। तो ये पावर सप्लाई ऐड हो गई, हार्ड डिस्क ऐड करते हैं। चलो भाई और लगा दो। चलो भाई सारे रिक्वायरमेंट्स कंप्लीट, गुड। अरे थैंक यू मेरी चैन। चलो भाई डिलीवर टू कस्टमर, लीजिए सर आपका पेश है विद i5 16 GB रैम एंड GPU ऑफ 2 GB। ठीक है, आपके हुए 474 भाई। प्राइस भी बढ़ता जा रहा है, हम प्रॉफिट भी अच्छा खासा कमा रहे हैं भाई लिटरली इससे, क्योंकि भाई कस्टमर तो बहुत सारे आ रहे हैं भाई। ओके i4 18 GB ऑफ रैम एंड 8 GB ऑफ GPU। ओके सर का प्रोसेसर चेंज करना है हमें। उसके बाद सर का आई थिंक रैम और GPU है ना, 24 GB का GPU भाई। सर ऊपर जाने के लिए नीचे आ रहे हैं। ओके i4 चाहिए मुझे इसमें, तो प्रोसेसर ये वाला। उसके बाद रैम में सर को 16 GB की रैम, अच्छा 18 GB की रैम चाहिए। केसिंग कोई भी तो ATX वाली ले लेते हैं। GPU सर को 8 GB वाला चाहिए, 24 GB से 8 GB। सर आप तो भाई ऊपर जाने के लिए नीचे ला रहे हो भाई आपने स्पेसिफिकेशंस को। अबे हवा आराम से चल ले भाई, बहुत आवाज़ कर रही है भाई, मेरे घर के ऊपर टेन से था भाई। चलो भाई रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से सब कुछ उठा लिया है हमने। ओके यार मैंने कुछ ज़्यादा कंपोनेंट्स उठा लिए, मुझे प्रोसेसर रैम और GPU उठाना था यार, मैंने हार्ड डिस्क और सब कुछ उठा लिया। कोई बात नहीं, अब रैम लगा देते। वैसे कोई वेस्ट नहीं होने वाला, वो कहीं ना कहीं यूज़ करेंगे हम किसी और कस्टमर केस में। अब GPU चाहिए मैं 8 GB का, और हाँ ये रहा भाई गोल्डन कलर का 1490 भाई 8 GB वाला लगा दिया भाई सर। लीजिए सर आपका PC रेडी है भाई। चलो भाई इस बार तो कोई गलती नहीं की मैंने वरना भाई पिछले कस्टमर की तरह ये भी थोड़े बहुत पैसे कम दे देते। ओके आपके हुए टोटल सर $438। चलो भाई उफ। ओके भाई बंदा आ गया है एकदम खतरनाक रूप में, और स्पेसिफिकेशन भी खतरनाक है। तो भाई को एक पीसी बिल्ड करवाना है जिसमें एटलीस्ट 500 GB स्टोरेज हो, पावर सप्लाई का 1000 वॉट की हो, और रैम 24 GB हो भाई। लिटरली अभी के टाइम पर रैम के प्राइजेस बहुत ही ज़्यादा हाई है भाई लिटरली। तो सर का कंपोनेंट्स याद रखना है मुझे। तो मदरबोर्ड का कोई ये नहीं था, प्रोसेसर भाई यार
सर्दी हो गई तो बहुत छींके आ रही है यार। ओके, इसका कोई रिक्वायरमेंट नहीं था। ओके, रैम की रिक्वायरमेंट सर को 24 GB रैम, कैबिनेट कोई भी और जीपीयू की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी, तो अपना नॉर्मल 2 GB वाला जीपीयू ले लेते हैं। पावर सप्लाई 1000 वाट, सॉरी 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 1000 वाट, 1000 वाट की पावर सप्लाई चाहिए सही सर को। भाई को सर का भाई खतरनाक पीसी भाई, 1000 वाट की पावर सप्लाई और हार्ड डिस्क चाहिए सर को 512 GB। चलो भाई सब कुछ हो गया, अब मैं सिर्फ असेंबल करना है। मदरबोर्ड, प्रोसेसर, रैम, मुझे लगा भाई किसने आवाज़ दिया मुझे। ओके, अब इसे कैबिनेट में लगा देते हैं। चलो भाई ATX मदरबोर्ड, ये ले भाई GPU, उसके बाद पावर सप्लाई और उसके बाद आपकी हार्ड डिस्क। चलो भाई लगा दिया लीड और फाइनली सर का पीसी भी टर्न होता है भाई। ओके भाई फाइनली, अबे 1000 वाट की पावर सप्लाई लगाई ना मैंने। अरे यार लगता है मैंने 1000 की जगह कोई और सिलेक्ट कर दी, $500 यार। 58 वाट का ही सिलेक्ट कर दी थी गलती से, कोई बात नहीं भाई। ओके भाई, ये मैडम होने वाली है हमारे आज की लास्ट कस्टमर जिनका कुछ अपग्रेड करना है। ओके, जीपीयू अपग्रेड करना है और पावर सप्लाई। भाई रियल लाइफ में अगर उससे ऐसी गलती होती है तो कस्टमर जगह पे बैठे बैठे कहता चल ठीक कर इसे भाई लिटरली। ओके, तो मुझे सिर्फ जीपीयू और पावर सप्लाई अपग्रेड करनी है। तो पहले पावर सप्लाई लेते 850 वाट की, जो कि ये वाली 850 वाट। और उसके बाद मैडम को क्या चाहिए था, क्या अपग्रेड करना था मैडम आपका? और ओके, जीपीयू अपग्रेड करवाना है मैडम को। तो जीपीयू का आ गया ऊपर, हाँ यहीं पे ऊपर है। तो मैडम को चाहिए 2 GB वाला जीपीयू, जो कि हमारा एवरेज चलता है अभी और सबसे ज़्यादा यही बिकता है क्योंकि सस्ता भी है और टिकाऊ भी। तो चलो मैडम जीपीयू लगा देते हैं पहले और उसके बाद लगाते हैं भाई पावर सप्लाई आपकी, जो कि है 850 वाट की पावर सप्लाई। लीजिए मैडम, आपका जीपीयू भी आपका पीसी भी रेडी होता है भाई। जाइए मैडम, गेमिंग कीजिए, स्टीमिंग कीजिए और अपने मनपसंद गेम्स को एंजॉय कीजिए। तो चलो भाई, हाँ कुछ भी भाई, गेम खेलने में मज़ा तो आ गया। तो ठीक है गाइस, हमने आज बहुत सारे लोगों के ड्रीम पीसेस बनाए और भाई आज बहुत ही खतरनाक खतरनाक पीसी भी हमने बिल्ड किए। तो ठीक है गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हैप्पी, लाइक एंड सब्सक्राइब, गुड बाय। नेक्स्ट वीडियो में इससे भी तबाही पीसी बनाएंगे यार। बाय बाय।